जिनके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं वो जुल्म के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। यहां सेकुलर हिंदू भी हमारे साथ खड़ा हुआ नजर आएगा और वो भी कहेगा कि ये गलत हो रहा है, ये गलत हो रहा है कि एक शख्स को इतनी छूट दी गई है कि वो अनाप शनाप बके जा रहा है। अरे एक होता है इल्मी इख्तिलाफ, लेकिन ये तो गाली गलौच पर उतर आया है और हमने कहा है गाली देना है। हम जैसों को तो 1000 गालियां दी जा रही हैं, उस खबीस को भी ये चाहिए था कि तू मुझे निशाना बना ले। कुरान, इस्लाम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, ये हमारी जान है।